आजकल का जो ज्ञान है वो सिर्फ किताबों तक रह गया है या फिर कुछ शब्दों या बातों तक रह गया है। लोग अध्यात्म की बात करते हैं, आध्यात्मिकता की बात करते हैं, लेकिन आध्यात्मिकता को जी नहीं पाते हैं। अपने चरित्र को ऊंचा नहीं बना पाते हैं। जब बात आती है उसी आध्यात्मिक ज्ञान को व्यवहार में ढालने की, व्यवहार में अपनाने की, अपने व्यवहार में परिवर्तन लाने की, तब लोग पीछे हट जाते हैं। लोग सोचते हैं हम किसी आध्यात्मिक जगह पर जाएंगे और वहाँ पर हमें कोई ऐसी जड़ी बूटी मिल जाएगी, कोई ऐसी युक्ति बन जाएगी जिससे हमारे सारे पाप नष्ट हो जाएंगे, सारे कलेश कट जाएंगे, सारी व्याधियाँ जीवन की मिट जाएंगी। लेकिन वास्तविकता में ऐसा होता नहीं है। ऐसा तभी संभव हो सकता है जब आप अपनी आदतों में परिवर्तन करें, अपने व्यवहार में परिवर्तन करें। आप आध्यात्मिकता को आप जब जीना शुरू करेंगे तो सारी व्याधियाँ अपने आप समाप्त हो जाएंगी। अध्यात्म कहता है सच के रास्ते पर चलें, सत्यता के मार्ग पर चलें, और जब सच बोलने का नंबर आता है तब आप उतनी ही तेज़ी से पीछे हट जाते हैं। अध्यात्म कहता है ईमानदारी बरतें, ईमानदारी पूर्वक जीवन जीना व्यतीत करें। और जब ईमानदार होने की बात आती है हम तेज़ी से पीछे हट जाते हैं। अध्यात्म कहता है निश्चल हो जाएं, लोगों के साथ छल करना बंद करें, कपट करना बंद करें, और हम ऐसा नहीं कर पाते हैं। तो अध्यात्म